गेम प्ले टाइम बहुत रिकॉर्डिंग ऑन। ये अरे यार तेरी अम्मी की चूत फिलहाल ये लौड़ी तेरी अम्मी की चूत फिलहाल मेरी अम्मी की भाई मेरा जरा रिफ्लेक्स अभी जरा से कम बात कर खेल जा। चक्री चक्री कैसे बैठा है माता तो एक भी गोली नहीं लगी उधर। अब आप अरे बाप रे ये तो वन साइड हो रहा है पूरा। अरे अब विशाल अरे यार नाइस वन यार नाइस वन सी यार नाइस वन। तो जानबूझ के गया था ना वो ताकि तेरे को किल दे सके। क्या गंदा मरा है भाई। जल्दी मर गया तू जो क्या कर रहा है विशाल। अरे गांड पूरी जगह नंतर टक्कर ये मारे को खा जाता था मैं लावट तुला थोडीशी लावट खेळताना। अरे गू लग गई नाइस वन। मर जा भाई। अरे यार अरे बाप रे उसको भी तो यार पूरा मारा क्या गया मर जा भाई कोई तो मर जा। गोली गोल चल रहा है गोली गोल चल रहा है। सिंधु मारना तो अरे मारा तो एक किधर वाले भाई किधर वाले ऊपर आ रहा हूं ये आर यू अरे ऊपर बहुत है आगे के तू आगे अरे तुम नेट क्यों फेंक रहा है फिर अरे जाओ तुमको लाइट काटूंगा मान लो महीना अरे पाल में से आ गए मारने को। चिकन इतना काट के रखा है जा ही नहीं पा रहा इंसान कहीं किया सेम टीम है करे गंदा मेरे को मर जाएगा उसको हेल्थ वापस मिला है प्रो क्वालिटी रे उसे बड़ी बस मरेगी बड़ी। चिकन मसाला एक एचपी टॉपिंग आ नहीं पाएंगे लोग। अरे मारा है उसको यार मैं आउट आ रहा है अरे यार आजा जल्दी मारो अच्छा बैकअप नहीं दिया किल ले लिया नहीं सेंटर में चलो क्या मारो छोटा बच्चा किसने मारा है इतने लोग हैं क्या नहीं कब ये दो टीम में सब में कॉम्पीट हो जाता है।
माधव जो मेरा टीममेट है रे, मेरे ऊपर नहीं जाना ये रे लंड। अरे उनकी कर दीजिए। अरे भाई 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 मैं लास्ट में हूँ। अरे बहुत ना उसके बाद में तुम रो रहे हो। लाज लज्जा शर्म बेच खाई है तुमने। एक एक की बहुत प्यारा किन्नर यार, लव यू। रुक गया अरे भाई क्या चल रहा है भाई ये? मी समजलं मला ते किल घेतल्यावर कॉन्सिक्वेन्सेस भोगले रे मी. चिटिंग आहे रे भैया, या माणूस चिटिंग करतोय. आपल्या टीम शिंदे. There you go. सुसाइड कर सुसाइड. अरे यार चला गया रे. अरे यार ये शॉटगन लेके. ए सॉरी रे. अरे मॅडम आले. अच्छा म्हणजे काय मायनर रेट घेणार आहे का आता आपली इकडे? नाही क्या ग्रुप आहे एवढी. शॉटगनची काय खिल्ली आहे भाई. आपल्या हॉस्टेलच्या लाव ना जाऊ. म्हणतो अरे यार सोच के आया तो समझा नहीं मेरे को. अरे काय वाच आहे यार. क्या टीम दे दी. तिघांपैकी कोणतरी घेणार झाटे सर, एकच जण थोडी घेणार आहे. थकवाय तर त्यांना खूप. एसपीटी मारता आहे बाबा पण गाण मारा. तीन की टीम से खेलो बहुत मजा आता है, बहुत ज्यादा मजा आता है.